सुनो, मैं हूँ एसी। मुझे बहुत ज्यादा ठंडा चलाओगे तो सर्दी खांसी हो सकती है। 24 से 26 डिग्री सबसे सही है। मैं हूँ एसी। अगर मेरी सर्विस नहीं कराओगे तो मैं गंदी हवा दूंगा, जिससे एलर्जी और सांस की परेशानी हो सकती है। मैं हूँ एसी। सीधे मेरी हवा में बैठोगे तो बॉडी अकड़ सकती है। हवा को डायरेक्ट नहीं, साइड में रखो। सुनो, मैं एसी हूँ। पूरी रात बहुत ठंडा चलाया तो गला सूख सकता है और सिर दर्द हो सकता है। टाइमर लगाना जरूरी है।